आखिर केदारनाथ में इतनी भयंकर बाढ़ क्यों आई? चलिए जानते हैं। हिमालय पर हेवी मानसून और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की टक्कर से ऐसा तूफान उठा कि लगातार 92 घंटे तक नॉन स्टॉप बारिश होती रही। केदारनाथ मंदिर से 2.5 किलोमीटर ऊपर जो चौराबाड़ी ताल है वो पूरा फ्लड वाटर से भर गया था। पानी 25 मीटर तक ऊपर चढ़ गया और फिर ऊपर से आई ग्लेशियर रॉक्स ने सब कुछ तबाह कर दिया। उन चट्टानों के जोर से चौराबाड़ी ताल का मुहाना टूट गया और रास्ते में जो कुछ भी था सब बहा ले गया, सिवाय एक चीज के, केदारनाथ मंदिर।